अंतरिक्ष में सभी ग्रह, उपग्रह, तारे, उल्कापिंड, गैलेक्सी, मैग्नेटिक फील्ड और ब्लैक होल मौजूद है। दो ग्रहों या दो तारों के बीच जो स्पेस है, उसमें धूल के कण और गैसें मौजूद है। और अंतरिक्ष एक वैक्यूम है जहां आप आवाज नहीं सुन सकते। आवाज सुनने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता होती है। फ्रेंड्स, ऐसी और इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।